وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. کیا تم حاضر تھے؟ اذ حضر یعقوب الموت، جب آئی یعقوب علیہ السلام کو موت، جب یعقوب علیہ السلام کو موت آئی، ہر انسان خواب و نبی ہو، خواب و ولی ہو، خواب و مسلمان ہو یا اللہ کا منکر ہو، کافر ہو، اسے موت آنی ہے، انسان ہو یا دیگر مخلوقات ہو، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو بھی ہمیشگی دوام حاصل نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں یہود و نصارہ سے کہ اے یہود و نصارہ، کیا جب سیدنا یعقوب علیہ السلام، اللہ کے بہت برگزیدہ نبی اور رسول تھے جن کا لقب اسرائیل ہے، اور ان کی اولاد میں بہت سارے انبیاء اور رسول آئے ہیں، تو جب یعقوب علیہ السلام جن کا لقب اسرائیل ہے، جب انہیں موت آئی، تو کیا تم اس وقت تم حاضر تھے، تم موجود تھے؟ اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، جب انہوں نے اپنے بیٹوں سے کہا، اپنی اولاد سے کہا، ما تعبدون من بعدی، کس کی تم عبادت کرو گے میرے بعد؟ یہود کو کیوں کہا جا رہا کہ کیا تم حاضر تھے جب یعقوب علیہ السلام کو موت آئی؟ اس لیے کہ یہود کا دعویٰ یہ تھا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی اولاد کو یہودیت کی دعوت دی تھی. حضرت یعقوب علیہ السلام خود بھی یہودی تھے، یعنی جس طرح یہودی اور عیسائی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہودی یا عیسائی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اسی طرح وہ حضرت یعقوب علیہ السلام جو ان کے جد امجد ہیں، اسرائیل، بنی اسرائیل، تو اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد کو کہتے ہیں نا، تو
वो कहते थे कि हज़रत इब्राहिम, हज़रत याकूब, हज़रत इसहाक और सारे अम्बिया, वो यहूदी कहते थे वो यहूदी थे और ईसाई कहते थे वो ईसाई थे। तो अल्लाह ताला ने वाज़े किया कि देखो इब्राहिम, इस्माइल, हज़रत इब्राहिम और उनकी औलाद याकूब अलैहिस्सलाम, ये तो मुसलमान थे। सूरह आले इमरान में तो अल्लाह ताला ने बड़ी सराहत के साथ फरमा दिया, मा काना इब्राहिम यहूदियम वला नसरानियम वलाकिन काना हनीफा मुस्लिमा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना यहूदी थे ना वो ईसाई थे, वो तो एक अल्लाह वहदहु ला शरीक के परस्तार, एक अल्लाह वहदहु ला शरीक से लो लगाने वाले हनीफ थे, मुस्लिम थे। वमा काना मिनल मुशरिकिन, मुशरिकों में से तो बिल्कुल भी नहीं थे। जिस तरह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुसलमान थे, दीगर तमाम अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम, सिर्फ हज़रत इब्राहिम, हज़रत याकूब नहीं, हज़रत इस्माईल ही नहीं, सिर्फ तमाम अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम बिला इस्तिस्ना, हज़रत आदम से लेकर अम्बिया हों या रसूल हों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, वो बनी इसराइल के अम्बिया रसूल हों या दीगर, सारे के सारे मुसलमान थे। क्योंकि अल्लाह के हाँ तो इस्लाम के अलावा दीन काबिले कबूल ही कोई नहीं है। अल्लाह के यहाँ दीन अगर कोई है तो इस्लाम है, और जो अल्लाह के यहाँ दीन इस्लाम है तो फिर अगर अल्लाह के नबियों का वो दीन नहीं था तो फिर वो किसका फिर दीन था? अल्लाह के नबियों का दीन इस्लाम था, तमाम नबियों का दीन इस्लाम था, तमाम रसूलों का दीन इस्लाम था। इन्ना दीना इंदल अल्लाह इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक दीन तो इस्लाम ही है, कोई और दीन तो है ही नहीं। और कोई जो इस्लाम के अलावा कोई दीन बनाए, वो कितना ही नेक परहेजगार अपने आप को क्यों ना समझे, तो उसकी कोई हैसियत नहीं है अल्लाह के यहाँ। ओमैं यबतगी गैर अल इस्लामी दीनन फलन युक़बल मिन, सूरह आले इमरान में अल्लाह फरमाते हैं जो इस्लाम के अलावा कोई और दीन तलाश करे तो ये कबूल ही नहीं होगा। वो जितना मर्जी फिर नेकी कर ले, वो जितना मर्जी अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करे, जितने मर्जी नेकियों के पहाड़ कर ले, उसकी कोई हैसियत नहीं है उसकी नेकियों की, क्योंकि उसका दीन ही कबूल नहीं है। अल्लाह के यहाँ तो इस्लाम ही दीन है, इस्लाम के अलावा दीन कबूल नहीं है आम लोगों से। तो अम्बियाए किराम अलैहिस्सलाम और अल्लाह के रसूल, ये तो सारे के सारे अल्लाह ताला की हद दर्जा ताबे फरमा थे और अल्लाह की बात से बिल्कुल रुगर्दानी नहीं करते थे। तो हज़रत इब्राहिम हों, हज़रत याकूब हों अलैहिस्सलाम और दीगर अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम हों, उनके बारे में ये झूठा दावा करना यहूदियों का कि वो यहूदी थे, ईसाइयों का कहना वो ईसाई थे, और यहूदियों का कहना, ईसाइयों का कहना कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को यहूदी या ईसाई बनने की वसीयत की थी, अल्लाह फरमाते हैं तुम्हें इतना बड़ा दावा करते हुए तुम्हें कोई अल्लाह का डर महसूस नहीं होता? चलो ये बताओ, तुम जो दावा करते हो कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने, हज़रत इसराइल ने अपनी औलाद बनी इसराइल को जो है वो यहूदी ईसाई होने की दावत या वसीयत की थी, तुम ज़रा ये बताओ कि जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जब फौत होने लगे, जब उन्होंने वसीयत की अपनी औलाद, तो क्या तुम मौजूद थे उस वक़्त? सबसे पहले तो ये बताओ, यानी जब एक बंदा कोई दावा करे उसको दावे की दलील चाहिए। यहूदी कहें कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को यहूदियत की वसीयत की, ईसाई कहें कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को ईसाइयत की वसीयत की, तो ये दावा कौन कर सकता है? ये दावा तो जो उस वक्त मौजूद हो, जिसने अपने कानों से सुना हो, वो दावा कर सकता है। अल्लाह फरमाते हैं कि क्या तुम मौजूद थे, या यहूदी हो या ईसाई हो? अब दो ही बातें थी, या तो यहूदी ईसाई कहते हैं हाँ हम उस वक्त मौजूद थे, तो इससे बड़ा झूठ कोई नहीं है, क्योंकि यहूदियत और ईसाइयत तो बाद की पैदावार है। यहूदियत से मुराद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भी सही पैरोकारों को यहूदी नहीं कहा जाता। यहूदियत तो वो एक तरीक़ेकार है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पैरोकारों में जो गलत तरफ चल पड़े और उन्होंने अपना एक दीन बना लिया, अपने इज्तिहाद से तालमूद और इस किस्म की चीज़ों को, उन्होंने ज़ाती इज्तिहादात को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात के अंदर शामिल करके उसे यहूदियत का नाम दे दिया। यहूदियत तो वो है, यहूदियत हज़रत मूसा का दीन नहीं है, वो तो मुसलमान है। ईसाइत ये हज़रत ईसा का दीन नहीं है, ये जो ईसाइत के अंदर हज़रत ईसा को अल्लाह कहना, ये अल्लाह का बेटा कहना, और ये जो रहबानियत और ये जो इस किस्म की सारी खुराफात हैं जो आज ईसाइत के नाम पे ईसाई फैलाते हैं, ये ईसाइत हज़रत ईसा का दीन तो नहीं है। ये तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार होने का दावा करने वालों ने जो हज़रत ईसा के दीन के अंदर, जो दीन इस्लाम था उसके अंदर, हज़रत ईसा की जो उलूही तालीमात जो वो लाए और उन्होंने अपनी उम्मत को पेश की, उसके अंदर जो उन्होंने इजाफे कर दिए अपनी तरफ से, अपने इज्तिहाद से, बकायदा इनकी घोंसलें होती थी ईसाइयों की,
और बकायदा उस कौंसल को इख्तियार था कि वो दीन के अंदर इजाफे करे, वो बकायदा दीन के अंदर तय करते थे। एक साल उन्होंने तय कर लिया कि आज के बाद हम हज़रत ईसा अलैहि सलाम को लगा बेटा कहेंगे। ये तय करने वाले वो लोग थे और वो दीन बनाने वाले वो लोग थे, उन्होंने ये तय किया कि हम अब आज के बाद हज़रत ईसा को लगा बेटा कहेंगे। रहबानियत को दीन में शामिल कर दिया और बिदात को दीन में शामिल कर दिया। बिल्कुल इस तरह की बात है जिस तरह मुशरिकीन मक्का ने कुरैश ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ अपने आप को मंसूब करते हुए दीन इब्राहिमी, जो कि दीन इस्लाम है, मिल्लत इब्राहिमी क्या है, वो भी इस्लाम ही है, इस्लाम ही था, तो यही हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत थी, उसके अंदर उन्होंने अमर बिन लुहई और इस किस्म के लोगों ने इजाफे कर लिए, बहीरा साहिबा वसीला हाम। तो उस अपने इजाफों को जो बिदात हैं, अपने इजाफों को दीन इब्राहिमी कहना शुरू कर दिया। तो यहूदियत ईसाइत ये चीज़ है, तो इन चीज़ों को हज़रत इब्राहिम की तरफ मंसूब करना, हज़रत मूसा की तरफ मंसूब करना, हज़रत ईसा की तरफ मंसूब करना बिल्कुल गलत है, हज़रत याकूब की तरफ मंसूब करना। अल्लाह फरमाते तुम ये बताओ कि तुम मौजूद थे हज़रत याकूब ने जब वसीयत की अपने बेटों को कि नहीं थे? अगर वो कहें यहूदी ईसाई के हम मौजूद थे उस वक्त, तो ये झूठ है, इससे बड़ा झूठ कोई नहीं है। और अगर वो कहें नहीं हम उस वक्त मौजूद नहीं थे, तो फिर अल्लाह कहते हैं कि फिर अल्लाह तो हर चीज़ पर गवाह है, इन्नल्लाह काना अला कुल्लि शयइन शहीदा, तुम मौजूद नहीं थे, फिर अल्लाह की गवाही सुन लो, फिर अल्लाह का फरमान सुन लो कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को क्या वसीयत की थी, तुम तो मौजूद नहीं थे। अब तुम जो बात कर रहे हो तुम झूठी बात कर रहे हो, तुम मौजूद नहीं थे उस वक्त, सुनो कि फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या वसीयत की। अगर तुम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पैरोकार होने का दावा करते हो, अगर तुम हज़रत याकूब को अहमियत देते हो, तो ये सिर्फ अम्बिया के नाम लेने से क्या होता है? अम्बिया के नाम लेने से तो कुछ नहीं होता, अम्बिया की पैरवी करने से फर्क पड़ता है। शैतान भी कहने को वो कहता था इन्नी अखाफुल्लाह रब्बल आलमीन, शैतान कहता है, जब शैतान किसी को गुमराह करता है तो गुमराह करके खुद पीछे हट जाता है, जब किसी को तबाह कर देता है ना गुमराह, कुफर किसी से करवा देता है, कुरान कहता है कमासली शैतान इज काल लिल इंसान कुफर, शैतान की मिसाल की तरह कि शैतान, कुरान करीम में यहूदियों की बात है कि यहूदियों ने किस तरह मुनाफिकीन को गुमराह किया जो इस्लाम का दावा करते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, मदनी दौर में। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यहूदियों ने मुनाफिकीन को इस तरह गुमराह किया, उनको ख़राब करके बीच पंथधार में छोड़ दिया, खुद पीछे हट गए शैतान की तरह। शैतान भी यही काम करता है, वो इंसान से कहता है तो कुफर कर, फलम्मा कफरा, जब इंसान कुफर करता है काला इन्नी बरी उम्मीन का, तो शैतान कहता है मैं तुझसे बेजार हूँ, मैं अब तेरे साथ नहीं चलना, मैं तुझसे, वो पीछे हट जाता है, क्या कहता है इन्नी अखाफुल्लाह रब्बल आलमीन, मैं तो अल्लाह से डरता हूँ जो तमाम जहानों का रब है। ये भी शैतान का झूठा दावा है, मैं अल्लाह से डरता हूँ, नाम शैतान अल्लाह का लेता है, मैं अल्लाह से डरता हूँ। अल्लाह से डरता हो तो अल्लाह की नाफरमानी करे, और ये सारा जो उसने लोगों को गुमराह करने का सिलसिला शुरू किया। तो नाम लेने से कुछ नहीं होता, असल तो है कि कोई बात मान रहा कि नहीं मान रहा, कोई अमल कर रहा है कि नहीं कर रहा। ये बात हमें बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत है हम मुसलमानों को। अल्लाह माफ़ करे, नबी सल्लम की पेशगोई के मुताबिक मुसलमान यहूदों ने सारा के नक्श कदम पर चलेंगे। आज अक्सर मुसलमान अल्लाह माशाअल्लाह वो नाम लेते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, नाम लेते हैं कुरान करीम का, लेकिन ना नबी सल्लम का अकीदा है उनके पास, ना सहाबा किराम का अकीदा है, जिनके सहाबा किराम के अकीदे को अल्लाह ने, सहाबा किराम के ईमान को अल्लाह ने मिसाल बनाया, अभी आगे आएगा, ना नबी सल्लम का अकीदा, ना सहाबा का, ना ताबीन का, ना उन आइम्मा के राम का जिनकी तकलीद का वो दावा करते हैं, खुद साख्ता चीज़ें बना बना कर दीन में शामिल कर दी हैं, और उसको जो है वो उन्होंने इस्लाम बनाया हुआ है, उसको उन्होंने नेक अमाल बनाया हुआ है। ना नबी सल्लम का अकीदा है उनके पास, ना नबी सल्लम की नमाज है, ना नबी सल्लम की ज़कात और दीगर इबादात है, ना नबी करीम सल्लम के मामलात हैं, हर चीज़ दीन के अंदर शामिल कर दी है। ये कुल और तीजा और सातवां और चालीसवां और ख़त्म और ये खाने पीने के पाक बनाए हुए हैं, ये उर्स और ये मिलादुन्नबी, और किस चीज़ का जिक्र करें? ये चीज़ें कहाँ से आ गई हैं? क्या है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाते थे, क्या सहाबा किराम मनाते, और दावा है कि जी हम सच्चे आशिक हैं और हम सच्चे पैरोकार हैं और हमें बड़ी मोहब्बत है, तो ये दावे तो यहूदी ईसाई भी करते थे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम इन नबियों का नाम ना लो, इब्राहिम याकूब अलैहिस्सलाम और दीगर अम्बिया का, क्या तुम हाजिर थे जब याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को वसीयत की, जब उन्हें मौत आई
तो क्या तुम हाजिर थे? अदर याकूब ने अपनी औलाद को बिल्कुल यहूदियत और ईसाइत की वसीयत नहीं की। उन्होंने क्या वसीयत की? अल्लाह फरमाते मैं बताता हूँ। हज़रत इब्राहिम हज़रत याकूब ने फरमाया था अपने बेटों से, तुम मेरे बाद किसकी इबादत करोगे मौत के वक़्त? कालू, तो बेटों ने क्या जवाब दिया था? नअबुदु इलाहका व इलाह आबाइक। ये नहीं कहा था हज़रत याकूब ने, ये नहीं कहा था मेरे बाद यहूदी बन जाना, ईसाई बन जाना। कहा था किसकी इबादत करोगे? बेटों ने कहा था नअबुदु इलाहका व इलाह आबाइका, ए बजान हम आपके माबूद की इबादत करेंगे। व इलाह आबाइका, और आपके अबाओ अजदाद के माबूद की इबादत करेंगे। आपके अबाओ अजदाद कौन? इब्राहिम, इस्माइल और इसहाक। यानी हम उसी माबूद की इबादत करेंगे जो आपका माबूद है, जिसकी इबादत आप करते रहे। हम उसी माबूद की इबादत करेंगे जिसकी इबादत आपके अबाओ अजदाद करते रहे, जलील कदर अंबिया और रसुल, हज़रत इब्राहिम, हज़रत इस्माइल, हज़रत इसहाक और आप खुद हज़रत याकूब। हम तो जो आपके माबूद हैं, आपके अबाओ अजदाद के का माबूद है, वही हमारा माबूद है अल्लाह रब्बुल आलमीन। हमारा वही अकीदा है, इलाह वाहिद, और वो एक ही माबूद है। सब लोगों का माबूद भी वही है अल्लाह रब्बुल आलमीन। वनहनु लहू मुस्लिमून, बेटों ने कहा था हम उसी के फर्मा बरदार होंगे अल्लाह के, और यही दीन इस्लाम है। यानी बेटों को हज़रत याकूब ने पूछा तुम किसकी इबादत करोगे? बेटों ने कहा हम अल्लाह की इबादत करेंगे जो आपका भी रब है और आपके अबाजदाद का भी रब है, इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक अलैहिस्सलाम अजमाइन, तमाम अम्बिया का, तमाम लोगों का रब है, वो एक ही रब है, एक ही माबूद है, और हम उसी के किताब फरमा हैं और हम मुसलमान हैं उसके लिए। गोया कि हज़रत याकूब ने जब बेटों से पूछा तुम किसकी इबादत करोगे, गोया कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों को वसीयत करते रहते थे, नसीहत करते रहते थे अपनी ज़िंदगी में, और मरते वक्त भी यही वसीयत की, अल्लाह की इबादत करना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करना, और अल्लाह की ताबेदारी करना और इस्लाम पर रहना। तो बेटों ने जवाब दिया जी हम अल्लाह की ही इबादत करेंगे, हम अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करेंगे, जो आपका और आपके अबाजदाद का तरीका है हम उस तरीके को अपनाएंगे और हम मुसलमान होंगे। क्योंकि यही पूरी ज़िंदगी हज़रत याकूब भी, हज़रत इब्राहिम भी अपनी औलाद को यही नसीहत करते रहे। पीछे हमने पढ़ लिया है वसा बिहा इब्राहिम बनी ही व याकूब या बनी या इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन फ़ला तमूतुन इल्ला वअंतुम मुस्लिमून। इसी बात की वसीयत इब्राहिम ने अपने बेटों को की थी, हज़रत याकूब ने अपने बेटों को की थी, ऐ मेरे बेटो अल्लाह ने तुम्हारे लिए दीन को चुना है, दीन इस्लाम, तुम हरगिज़ ना मरना मगर तुम मुसलमान हो। तो बेटों ने यही जवाब दिया और अपने बाप को खुश किया, और बाप खुश हुए कि बेटों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, यही बाप की तरबियत थी हज़रत याकूब की। तो ये दावा कि हज़रत इब्राहिम ने, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने मरते वक्त यहूदियत की दावत दी, अपनी औलाद को ईसाइत की दावत दी, झूठा दावा है, झूठ का पलंदा है। फिर फरमाया तिलका उम्मतुन कद खलत, ये उम्मत गुजर चुकी है, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, दीगर अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम, सारे बहुत जलील कदर पैगंबर हैं, अल्लाह के बड़े प्यारे हैं। लेकिन फरमाया कि इनकी तरफ निस्बत का कोई फ़ायदा नहीं है, इनकी निस्बत तुम्हें जन्नत में नहीं ले जा सकती, इनकी निस्बत तुम्हें अल्लाह के करीब नहीं कर सकती। ये लोग गुजर चुके हैं, अल्लाह के पास जा चुके हैं, नेक अमाल कर चुके हैं, बहुत नेक थे। तुम कहते हो नेक थे, अल्लाह फरमाते हैं हाँ ही नेक थे, अल्लाह के बड़े बरगुजीदा थे, लेकिन इनकी नेकी का तुम पर क्या असर है, इनकी नेकी का तुम्हें क्या फ़ायदा है? ये उम्मत तो गुजर चुकी है, ये लोग नेक थे, ठीक है, गुजर चुके। लहा मा कसबत, इस उम्मत के लिए, ये जो नेक लोग थे, इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब अलैहिस्सलाम अजमाइन, इनके लिए जो इन्होंने कमाया, वलकुम मा कसबतुम, और तुम्हारे लिए जो तुमने कमाया, तुम्हें इनकी नेकियों का क्या फ़ायदा? इनके अच्छे तज़किरे हैं, तुम इनका तज़किरा क्यों करते हो जब तुम उनके नक्शे कदम पे नहीं चलते, जब तुम्हें उनसे कोई लेना देना नहीं है, कि तुम उनके तरीके पर चलते ही नहीं, फिर तुम इनका नाम क्यों लेते हो? नाम लेने से क्या होता? नाम लेने से कुछ नहीं होता। उनके अमाल उनके साथ, तुम्हारे अमाल तुम्हारे साथ, तुम्हारे अमाल उनके अमाल नहीं है, तुम्हारे अमाल उन जैसे अमाल नहीं है। जब तुम्हारे अमाल उन जैसे नहीं है तो उनका नाम लेने का तुम्हें क्या फ़ायदा? कोई फ़ायदा नहीं है। वला तुसअलून अम्मा कानू यअमलून, ना ही तुमसे सवाल किया जाएगा वो क्या अमल करते थे, और ना ही उनसे सवाल होगा तुम क्या अमल करते थे। जब उनके अमाल का तुम्हारे अमाल का फ़र्क है, तुम उनका नाम क्यों लेते हो, उनकी तरफ निस्बत क्यों करते हो, उनको अपने आबाओ अजदाद में, और उनका नाम क्यों लेते हो? तुम्हें उनका नाम लेने का कोई फ़ायदा नहीं। पता लगा
नबियों के साथ निस्बत का कोई फायदा नहीं है जब तक तो कोई इंसान नबियों के तरीके पर अमल ना करे, निस्बत का कोई फायदा नहीं है। कोई शख्स, ये तो ऐसी बात है जैसे कोई शख्स परले दर्जे का अल्लाह का नाफरमान हो, ना उसको नमाज का पता हो, ना उसे तौहीद का पता हो, ना उसे किसी और चीज़ का पता हो, और वो कि मैं तो उम्मत मुहम्मदिया में शामिल हूँ, मैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हूँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन सिफारिश करने वाले होंगे, मैं तो फ़लाँ सहाबा किराम बहुत नेक थे, हम तो उन सहाबा किराम से मोहब्बत करने वाले हैं, हम तो उन सहाबा किराम के बाद आने वाले हैं। इंसान ने जिसकी बात पर अमल ना करना हो, इंसान उसकी तरफ निस्बत करे, निस्बत का कोई फ़ायदा नहीं है। सिर्फ उम्मती होने से क्या होता है, किसी के बाद आने से क्या होता है, कुछ नहीं होता। उम्मती होना तो दूर की बात है, रिश्तेदार होने का कोई फ़ायदा नहीं है। अबू लहब वो नबी करीम वसल्लम का चचा था, उसको नबी करीम वसल्लम का चचा होने ने क्या फ़ायदा दिया? कुरान में अल्लाह ने आयत पूरी सूरत उतार दी अबू लहब के ख़िलाफ़। हज़रत इब्राहिम का बाप उनका बाप था, और हज़रत इब्राहिम के तज़किरे से कुरान भरा पड़ा है, लेकिन हज़रत इब्राहिम के बाप को हज़रत इब्राहिम के बाप होने ने क्या फ़ायदा दिया? कोई फ़ायदा नहीं दिया। अगर उसका अमल हज़रत इब्राहिम के ख़िलाफ़, हज़रत नूह का बेटा था, लेकिन हज़रत नूह के बेटे को हज़रत नूह के बेटे होने ने कोई फ़ायदा नहीं दिया। हज़रत नूह और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अजमाइन तमाम अम्बिया, इन उनकी बीवियाँ, उनको इन नबियों की बीवियाँ होने ने क्या फ़ायदा दिया? कोई फ़ायदा नहीं दिया। ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين, دونوں نیک میں ہمارے نیک بندوں کی بیویاں تھیں, فخانتاهما, لیکن انہوں نے ان کی خیانت کی, انہوں نے ان کے نقش قدم پر نہیں چلی وہ بیویاں, فلم یغنی عنہما من اللہ شیئا, ان دونوں نیک ترین بزرگوں نے ان اپنی بیویوں کو اللہ سے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا, وَقِيلَ ادْخُلُوا النَّارَ مَعَ الدَّاخِلِينَ, دونوں حضرت نوح کی بیوی کو بھی حضرت لوط کی بیوی کو بھی کہا گیا کہ آگ میں داخل ہو جاؤ داخل ہونے والوں کے ساتھ۔ تو یہ نسبت کا کوئی فائدہ نہیں ہے جب عمل نہ ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, آپ نے فرمایا مَن بَطَّأَ بِهِ عَمَلُهُ لَمْ يُسْرِعْ بِهِ نَسَبُهُ, جس کا عمل اسے پیچھے چھوڑ دے اس کا نسب اسے آگے نہیں لے جا سکتا۔ بڑی واضح اور مشہور حدیث ہے, صحیح حدیث ہے۔ من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه, صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ من بطأ به عمله, جس کو اس کا عمل پیچھے چھوڑ دے, اس کا عمل اچھا نہ ہو, لم يسرع به نسبه, اس کا نسب اسے آگے نہیں لے جا سکتا, چاہے وہ کسی نبی کا باپ بیٹا بیوی رشتہ دار کیوں نہ ہو, اگر عمل اس کو پیچھے چھوڑ دے اس کا نسب اسے آگے نہیں لے جا سکتا۔ ہاں اگر کسی کا عمل اچھا ہے اسے پھر نبی کے بیٹے ہونے کا نبی کے باپ ہونے کا فائدہ ہوتا ہے, لیکن جس کا عمل اسے پیچھے چھوڑ دے اس کا نسب اسے آگے نہیں لے جا سکتا۔ ہاں اگر اولاد ایمان والی ہو, اللہ اولاد کو نیک ماں باپ کے ساتھ کر دیں گے قیامت کے دن, یہاں فائدہ ہوگا۔ اگر اولاد اور ماں باپ ایک لائن میں ہوں, ایک پیج پر ہوں آج کی اصطلاح کے مطابق, قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت جو برگزیدہ نیک لوگ تھے, حضرت فاطمہ, حضرت علی, حضرت حسن, حضرت حسین, آپ کے ازواج مطہرات اور دیگر جو جو آپ پر ایمان لائے, وہ قیامت کے دن آپ کے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ۔ اذان کے بعد تو اس آیت کریمہ سے پتہ لگا کہ اگر ایک انسان انبیاء کرام علیہ السلام اور نیک لوگوں کے طریقے پر نہ چلتا ہو, ان کی سیرت نہ اپناتا ہو, تو کسی کو ان کی طرف نسبت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہمارے اسلاف یہ تھے, آج مسلمان بھی کہتے ہیں کہ جی ہمارے اسلاف یہ تھے, تو جب ہم اپنے اسلاف کے طور طریقے پر نہیں چلتے تو ہمارے اسلاف بہت نیک تھے, وہ جیسے بھی تھے ان کی نیکی کا ہمیں کیا فائدہ, ہمیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہمیں تو تب فائدہ ہے جب ہم ان کے نقش قدم پر چلیں, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلیں, پھر ہمیں اپنے نبی کی طرف نسبت کرنا یہ ایک معقول چیز ہو سکتی ہے۔ اپنے اسلاف کا تذکرہ کرنا ایک معقول چیز ہو سکتی ہے جب ہم ان کے نقش قدم پر چلیں۔ اگر ان کے نقش قدم پر نہ چلیں تو یہ امت گزر چکی ہے, ان کے اعمال ان کے ساتھ, تمہارے اعمال تمہارے ساتھ, تمہارے بارے میں ان سے سوال نہیں ہوگا, ان کے بارے میں تم سے سوال نہیں ہوگا قیامت کے دن۔
وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا, انہوں نے کہا یہودیوں عیسائیوں نے, یہودی ہو جاؤ یا عیسائی ہو جاؤ, تہتدو تو ہدایت پا جاؤ گے. دیکھیے یہ گویا کہ آپ سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ کافی آیات سے اور کتنے صفحات سے, تقریباً تین پاؤ ہم آدھے سے زیادہ پارا جو ہے وہ بنی اسرائیل کے حوالے سے ہم پڑھ رہے ہیں, یا سمجھیے اس کا کنکلوژن ہے, اس کے نتائج ہیں جو اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ان کو بڑی فضیلت دی تھی, ہم نے ان کو تمام جہان والوں پر فضیلت دی تھی, بڑے انعام کیے تھے ان پر, لیکن انہوں نے اس انعام کا دھیان نہیں رکھا, ان کے اللہ نے کرتوت بیان کیے ہیں پیچھے. تو اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہودیت عیسائیت کوئی چیز نہیں ہے, اصل چیز تو اسلام ہے, جن انبیاء کی طرف, جن رسولوں کی طرف اپنے آپ کو یہ منسوب کرتے ہیں وہ بھی سب مسلمان تھے, ان کا دین بھی اسلام تھا. اصل چیز تو اللہ کی تابعہ داری ہے, اللہ کی بات ماننا ہے. جب یہ اللہ کی بات نہیں مانیں گے تو پھر یہی ہوگا جو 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 پیچھے سارا ہم پڑھ کے آئے ہیں ان لوگوں کے اعمال. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کی دعوت کیا ہے یہودیوں عیسائیوں کی, وہ کہتے ہیں یہودی ہو جاؤ یا عیسائی ہو جاؤ تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ گے. دیکھیے دعوت اگر ہوتی ہے تو وہ اللہ کی طرف ہوتی ہے, دعوت اگر ہوتی ہے تو وہ اسلام کی طرف ہوتی ہے, دعوت اگر ہوتی ہے تو وہ نبی کی تعلیمات کی طرف ہوتی ہے. دعوت اپنے خود ساختہ چیزوں کی طرف نہیں ہوتی, ان خود ساختہ چیزوں کو کوئی بھی نام رکھ لیا جائے. یہودیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین میں تبدیلی کر کے اس کا نام یہودیت رکھ لیا, اس کی دعوت دیتے ہیں, کہتے ہیں یہودی ہو جاؤ. عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات میں تبدیلی کر کے اپنی طرف سے اس کا نام عیسائیت رکھ لیا, وہ اس کی دعوت دیتے ہیں. دعوت تو ہوتی اللہ کی طرف ہے. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا, اس سے اچھی بات کس کی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے. یہ یہودیت کی طرف بلانا اللہ کی طرف تو بلانا نہیں ہے, عیسائیت کی دعوت دینا اللہ کی طرف دعوت دینا تو نہیں ہے, یہ تو اپنے خود ساختہ بنائے ہوئے دین, اپنی بدعت کی طرف لوگوں کو دعوت دی جا رہی ہے, اللہ کی طرف دعوت نہیں ہے, یہ نبی کا راستہ نہیں ہے. نبی خود کیا کرتے تھے, نبی خود اللہ کی طرف دعوت دیتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن کریم فرماتا ہے قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ, سورہ یوسف. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے یہ میرا راستہ ہے, ادعو الی اللہ, میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں. نبی کا راستہ کیا ہے, نبی کا طریقہ کیا ہے, اللہ کی طرف دعوت, اعلیٰ بصیرہ. اور یہ جو اللہ کی طرف میں دعوت دیتا ہوں یہ بصیرت کے ساتھ دیتا ہوں, سوچ سمجھ کے دیتا ہوں, پہلے خود سمجھا ہے اس کو اب تمہیں اس کی دعوت دیتا ہوں, پہلے خود ایمان لایا ہوں اس پر اب تمہیں بھی اس کی دعوت دیتا ہوں, بصیرت کے ساتھ دعوت دیتا ہوں. دعوت تو اسے کہتے ہیں, نبی کا راستہ تو یہ ہے. انا یہ میں بھی کرتا ہوں, ومن اتبعنی جو میرے پیروکار کہلاتا ہے اس کا بھی یہی کام ہے, وہ بھی یہی کام کرے. قل ہذہ سبیلی, کہہ دیجئے یہ میرا راستہ ہے, ادعو الی اللہ, میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں, علی بصیرت, بصیرت کے ساتھ, انا میں بھی, ومن اتبعنی اور جو میری پیروی کرے اس کو بھی یہی کرنا چاہیے. جو نبی کا پیروکار ہے, نبی کا سچا محب ہے, سچا تابع دار ہے, اس کا بھی یہی کام ہے, ادعو الی اللہ علی بصیرہ, میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں بصیرت کے ساتھ. بصیرت کے ساتھ کیا مطلب ہے کہ میں خود بھی اس پر ایمان لانے والا ہوں, خود بھی عمل کرنے والا ہوں, اور میں دوسروں کو بھی اس کی دعوت دینے والا ہوں, سوچ سمجھ کر. یہ نہیں مجھے خود پتہ نہیں ہے دوسروں کو دعوت دیے جا رہا ہوں, میں خود مطمئن نہیں ہوں اس پر دوسروں کو دعوت دیے جا رہا ہوں, نہیں, بصیرت کے ساتھ دعوت دے دو, اور دعوت اللہ کی طرف ہے. وعلیکم السلام. اب بتائیے کہ آج ہم نے اپنے, آج مسلمان, آپ بتائیے کتنے مسلمان ہیں جو لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دیتے ہیں, کتنے مسلمان ہیں جو لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دیتے ہیں, بہت تھوڑے ہوں گے. زیادہ تر لوگ اپنے اپنی بنائی ہوئی چیزوں کی طرف دعوت دیتے ہیں, دیوبندیت کی طرف دعوت ہو رہی ہے, بریلویت کی طرف دعوت ہو رہی ہے, شیعیت کی طرف دعوت ہو رہی ہے, اپنے اپنے مسلک بنا رکھے ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ اہل حدیثیت کی طرف دعوت دینا اس معنی میں کہ جو اہل حدیث کے ہیں وہ دین اسلام ہے, آپ دین اسلام کی دعوت دیں لوگوں کو قرآن اور سنت کی دعوت دیں, قرآن کی طرف بلائیں, حدیث کی طرف بلائیں, یہ ہے اللہ کی طرف دعوت. کیونکہ قرآن حدیث دونوں ہم پیچھے پڑھ آئے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فریضہ کیا ہے, یعلمہم الکتاب والحکمہ, لوگوں کو کتاب اور حکمت سکھانا, اور حکمت کی وضاحت کر چکا ہوں,
इमाम शाफी और दीगर रहिमा किराम के अखबार की रोशनी में कि हिकमत से मुराद सुन्नत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को कुरान और सुन्नत सिखाते थे, कुरान और सुन्नत की दावत दें लोगों को, ये है दावत इल्लाह, ये है दावत इल कुरान व सुन्ना, ये वो दो चीज़ें हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोड़ के गए हैं हमारे लिए। तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लू मा इन तमस्सक्तुम बिहिमा किताबुल्लाहि व सुन्नती। तो यहूदी ईसाई लोगों को यहूदियत ईसाईत की तरफ दावत देते थे, हम लोगों को अपने हमने चीज़ें शामिल कर दी हैं, अपने तौर तरीके बना लिए हैं, हम लोगों को उसकी तरफ दावत देते हैं। हम कहते हैं हम असल में ये हनफियत की तरफ, मालिकियत की तरफ, हम दियोबंदियत की तरफ, हम शियत की तरफ दावत नहीं दे रहे, असल में ये जो हमने चीज़ें बना रखी हैं यही असल में इस्लाम का खुलासा है, यही इस्लाम का लुबे लुबाब है, हमने ये नाम रख लिए। भाई अगर ये इस्लाम का खुलासा है, बकौल आपके असल इस्लाम है और ये इस्लाम का नचोड़ है, वो कहते हैं जिस इस्लाम का ये निचोड़ है, दूसरे लोग इख्तलाफ करते हैं कि ये इस्लाम का निचोड़ नहीं है, इसमें बहुत सारी चीज़ें इस्लाम के खिलाफ हैं, अगर आप दावा करते हैं कि ये इस्लाम का ये निचोड़ है तो जिसका ये निचोड़ है आप उसकी दावत क्यों नहीं दे देते। ये तो ऐसी ही बात है जैसे कोई बंदा लोगों को कोई दावत दे किसी किताब की तरफ, उससे कहा जाए कि तुम इस किताब की तरफ क्यों दावत देते हो, कुरान की तरफ दावत क्यों नहीं देते, वो कहे कि जी ये किताब जो है ना ये कुरान से ही ली गई है, इसमें कुरान वाली बातें ही हैं। हम कहेंगे दूसरे लोग इसमें इख्तलाफ करते हैं कि ये कुरान की बातें हैं, अगर ये कुरान की बातें हैं तो तुम इस किताब को छोड़कर कुरान की तरफ ही दावत क्यों नहीं दे देते, तुम डायरेक्ट कुरान से ही जो है वो लोगों को वाज क्यों नहीं कर लेते। आज ऐसे लोग भी हैं मुसलमान, उनसे कहा जाए कि लोगों को अपनी अपनी किताब की तरफ दावत न दें, कुछ लोगों ने मखसूस निसाब बना रखे, हमने लोगों को इस निसाब की दावत देनी है, हमने लोगों को इन छह बातों की दावत देनी है, वो छह बातें हमने इस्लाम का निचोड़ निकाला हुआ भी, अगर वो इस्लाम का निचोड़ है, अगर ये किताबें इसमें इस्लामी तालीमात हैं तो फिर वो तालीमात जिस कुरान हदीस से आई है उन लोगों से कहा जाए कि भाई आप लोगों को अपनी इस किताब की तरफ, अपने इस निसाब की तरफ दावत देने की बजाय लोगों को कुरान करीम की तरफ दावत दे दें, लोगों को सही बुखारी जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं उनकी तरफ दावत दे दें, उनको चिढ़ होती है इससे, बकायदा लड़ना शुरू कर देते हैं आपसे। तो फिर बताइए कि ये इनका क्या कसूर है, यहूदों ने सारा भी यही करते थे, अल्लाह इसका रद्द कर रहे हैं। अल्लाह क्या फरमाते हैं, उन्होंने कहा यहूदी हो जाओ, यहूदी कहते थे यहूदी हो जाओ, ईसाई कहते थे ईसाई हो जाओ, यहूदियत ईसाइयत नाम है अपनी खुद साख्ता चीजों का, ये हजरत मूसा हजरत ईसा के दीन का नाम नहीं है। वो कहते थे यहूदी ईसाई हो जाओ कामयाब हो जाओगे हदायत पा जाओगे, अल्लाह ने फरमाया नहीं, यहूदियत की दावा देना सही नहीं है, ईसाइयत की दावा देना सही नहीं है। क्या कहो, चलो तुम सब हजरत इब्राहिम की बात करते हो, चलो कुल ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए बल मिल्लत इब्राहिम हनीफा, इब्राहिम की मिल्लत इसकी पैरवी कर लो। कौन इब्राहिम, जो एक तरफा थे, जो एक अल्लाह के साथ उनका ताल्लुक था, उनका पूरी जिंदगी का तर्ज अमल अल्लाह का हुक्म हुआ नहीं, सर झुकाया नहीं, क्या क्या कुर्बानियां दी, ये हजरत इब्राहिम की मिल्लत इसकी पैरवी कर लो। और ये हजरत इब्राहिम की मिल्लत की जो अल्लाह पैरवी करने का हुक्म दे रहे हैं, हजरत इब्राहिम की मिल्लत और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तौर तरीका क्या है, आज तो हमारे सामने मौजूद नहीं है, वो वही जो कुरान करीम ने बयान किया तौहीद शिरक का रद्द, यही सारी तालीमात इस्लाम की है। और मैं जिक्र कर चुका हूँ हजरत इब्राहिम की मिल्लत इस्लाम ही है, और क्या है, हजरत इब्राहिम से बड़ा मुसलमान कौन है। तो इस्लाम की बात है, अल्लाह फरमाते हैं यहूदियत गलत है, ईसाइयत गलत है, यहूदियत की तरफ दावत नहीं होनी चाहिए, ईसाइयत की तरफ दावत नहीं होनी चाहिए, मिल्लत इब्राहिमी इस्लाम की दावत होनी चाहिए, तौहीद की दावत होनी चाहिए, हनीफियत की तरफ दावत होनी चाहिए, सिर्फ अल्लाह वाले। हम अल्लाह को छोड़कर, नबी को छोड़कर, कभी अपने आप को किसी उम्मती की तरफ मंसूब करते हैं, कभी किसी उम्मती की तरफ मंसूब करते हैं, कभी किसी उम्मती की तरफ मंसूब करते हैं। पहले कुछ लोगों ने अपने आप को एक उम्मती की तरफ मंसूब कर दिया, उसकी फिर जो है वो आगे जो मुकल्लिदीन है वो फिर आगे फिर तकसीम हो जाते हैं, कुछ कहते हैं हनफी हैं वो किसी की तरफ मंसूब करके फिर आगे उसकी दो तकसीम बन जाती हैं, कुछ बरेलवी हनफी हो जाते हैं, कुछ देवबंदी हनफी हो जाते हैं, फिर आगे इनकी तकसीमात हो जाती हैं, कोई कादरी हो जाता है, कोई सोहरवर्दी हो जाता है, कोई चिश्ती हो जाता है, कोई नक्शबंदी हो जाता है, कोई क्या हो जाता है, मजीद तकसीमात दर तकसीमात हैं। बल मिल्लत इब्राहिम हनीफा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की पैरवी करो, हनीफा जो एक तरफा थे यानी दीन इस्लाम तौहीद,
और खास तौर पे हजरत इब्राहिम का जिक्र किया, फरमाया कि वह मां काना मिनल मुशरिकिन, मुशरिक तो वो बिल्कुल भी नहीं थे, कभी जिंदगी में शिर्क नहीं किया, सोचा भी नहीं, कभी शिर्क से कोसों दूर थे। ये मुशरिकिन मक्का इब्राहिम ही कहते हैं अपने आप को शिर्क से भरे हुए, खाना काबा के अंदर 360 बुत पड़े हुए हैं, और इसके अलावा कितने बुत थे, हजारों। ये यहूदी और ईसाई ये मुशरिक हैं, ये यहूदी हजरत उजैर को अल्लाह का बेटा करार देते हैं, अल्लाह का बेटा करार देना इससे बड़ा शिर्क क्या हो सकता है। मैं जिक्र कर चुका हूँ किसी को अल्लाह की किसी मखलूक को अल्लाह का बेटा करार देना, ये सिर्फ अल्लाह का बेटा करार देना नहीं है, ये शिर्क है सबसे पहले, फिर ये इसमें अल्लाह की तौहीन है, और ये अल्लाह के लिए गाली है। अल्लाह फरमाते हैं ईसाई हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा करार देते हैं, हजरत ईसा को अल्लाह करार देते हैं, अपने आप को तुम इब्राहिम की तरफ मंसूब करते हो, इब्राहिम से बढ़कर हनीफ कौन था, और शिर्क से वो कौसा दूर थे, तुम इब्राहिम का नाम कैसे ले सकते हो। हाँ, इब्राहिम की पैरवी करो, ठीक है, इब्राहिम की मिल्लत की पैरवी करो, जो मंबा तौहीद हैं, जो हनीफ हैं, सिर्फ दावे नहीं हैं, अमल। قولوا آمنا بالله وما انزل الينا وما انزل الى ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط, कहो हम अल्लाह पर ईमान लाए और जो नाजिल किया गया हमारी तरफ, हम उस पर ईमान लाए, हमारी तरफ नाजिल किया गया यानी हमारे नबियों के वास्ते से, अगर हम हैं तो फिर हम कहें कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, और जो हम पर नाजिल हुआ यानी हमारे नबी पर नाजिल हुआ कुरान और सुन्नत, हम उस पर ईमान लाए। अगर यहूदी हैं, यहूदी के हम अल्लाह पर ईमान लाए और जो हम पर नाजिल हुआ यानी जो यहूदियों के अंबिया थे हजरत मूसा और उनके बाद आने वाले अंबिया, जो उन पर नाजिल हुआ, हम उस पर ईमान लाए। वमा उन्ज़िल इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक व याकूब व अलअस्बात, जो नाजिल हुआ इब्राहिम इस्माईल इसहाक याकूब और इनकी औलादों पर, हम तो सब पर ईमान रखते हैं, हम अल्लाह पर भी ईमान लाते हैं, जो हम पर नाजिल हुआ उस पर भी ईमान लाते हैं, जो हमसे पहले अंबिया और रसूल अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ, सब हमारे नज़दीक बरगुज़ीदा हैं। हम किसी की तौहीन नहीं करते, हम किसी की तस्दील नहीं करते, हम किसी का इनकार नहीं करते, हम सब पर ईमान लाते हैं। वमा ऊतिया मूसा व ईसा, जो मूसा को दिया गया, जो ईसा को दिया गया किताबें हों तौरात इंजील या दीगर वही जो हज़रत मूसा हज़रत ईसा पर हुई, हम तो उस पर भी ईमान लाते हैं, हम मुसलमान लाते हैं और हम इसका दावा करते हैं, और यही हर शख्स को ये करना चाहिए। हम अल्लाह पर ईमान रखते हैं, जो हम पर नाजिल हुआ उस पर ईमान रखते हैं, जो हमसे पहले नाजिल हुआ सब पर ईमान रखते हैं। वमा उतिया नबीयून मिन रब्बिहिम, और जो दीगर तमाम अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम को दिया गया उस पर भी हम ईमान रखते हैं। वही बात है जो सूरह बकरा के शुरू में हमने पढ़ा, वल्लदीन युमिनून बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक, मोमिन तो मुत्तकी तो वो हैं जो आप पर नाजिल हुआ उस पर ईमान लाते हैं, और जो आपसे पहले नाजिल हुआ, जो कुछ नाजिल हुआ सब पर ईमान है। बाकी इजमाली ईमान है, तो तफसीली ईमान हम नहीं रख सकते पिछली चीज़ों पर, क्यों कि पिछली चीज़ें हम तक पहुंची नहीं सही सनद के साथ। पिछली कौमें हैं यहूदी ईसाई, उनका खुद दावा है कि तहरीफ हो चुकी है, वो खुद मानते हैं तहरीफ हो चुकी है, जब हम तक पहुंची नहीं, हम तफसीली ईमान नहीं रख सकते। हाँ, अल्लाह और रसूल बताते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज़रत मूसा की ये तालीमात थी, हज़रत ईसा की ये तालीमात थी, कुरान बता दें, नबी बता दें, अल्लाह रसी वालाइन, हाँ वो चीज़ें हमारे दीन के अंदर कोई और हुक्म ना आ गया हो, हमारे दीन के अंदर नसख आ जाता है, हमारे ही दीन की चीज़ें मनसूख हो जाती हैं। नबी सल्लम बताएं कि हज़रत मूसा के दीन में ये था, हज़रत यूसुफ़ के दीन में ये था, कुरान बताए, तब सजदे ताज़ीमी होता था, लेकिन हमें हमारी शरीयत में मना कर दिया जाए, हम उसे मना हो जाएंगे। जिसका नसख ना हो, हम पुराने नबियों की तालीमात सही सनद से साबित हो जाएँ कुरान और हदीस से, हम उसको मानते हैं। हज़रत इब्राहिम का जिक्र बार बार आ रहा है, जो चीज़ें कुरान ने बयान की हज़रत इब्राहिम के हवाले से, तो हमें उसकी पैरवी करनी है। ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिन्हुम, हम किसी में फ़र्क नहीं करते इन अंबिया में से। फ़र्क करने से क्या मुराद है कि हम फलां पर ईमान लाएं, फलां पर ईमान नहीं लाते, फलां के ऊपर उतरने वाली किताब को मानते हैं, फलां के ऊपर उतरने वाली किताब नहीं मानते, हम कोई ऐसा फ़र्क नहीं करते, सबको अल्लाह का नबी मानते हैं। वनहनु लहू मुस्लिमून, और असल चीज़ हम अल्लाह के फर्माबरदार हैं, हम अल्लाह के लिए मुसलमान हैं, हम अल्लाह के फर्माबरदार हैं, अल्लाह की हर बात मानने वाले हैं, ये होना चाहिए ईमान। मुसलमानों को भी ये ईमान होना चाहिए, और यही यहूदी ईसाई अगर कहते हैं कि हम अहले किताब हैं और हम अल्लाह के प्यारे थे, तो फिर उनको ये करना चाहिए, अगर ये करें तो फिर वो वाकई अल्लाह के प्यारे होंगे, ये करना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक दे।
और यही हमारा अकीदा हो जो अल्लाह ने बयान किया है। सुभान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन।